हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है लोधिया स्टडी में। आज से हम रेलवे एनटीपीसी और रेलवे डी ग्रुप के लिए साइंस स्टार्ट करेंगे। और साइंस में सबसे पहले हम बायोलॉजी स्टार्ट करेंगे। और बायोलॉजी से जो भी आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हम सभी क्वेश्चनों पर डिस्कस करेंगे। यकीन करें कि आपको इन क्वेश्चनों से कोई भी क्वेश्चन अलग नहीं मिलेगा एग्ज़ाम में। ठीक है। और उसके बाद हम केमिस्ट्री करेंगे और फिर फिजिक्स करेंगे। तो मैं आज आपके लिए लेकर हाजिर हूँ बायोलॉजी का फर्स्ट टॉपिक का नाम है वनस्पति विज्ञान और उनकी शाखाएं, यानी बॉटनी इट्स ब्रांचेस। जो भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं वे सभी प्रकार के क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूँ। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं अब। जिसमें पहला क्वेश्चन है, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था। इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो किसने किया था सर्वप्रथम जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग? वो किया था लेमार्क तथा ट्रे विरेंस ने। किसने? लेमार्क तथा ट्रे विरेंस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जीव विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। जो जीव विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं वे कौन है? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप देखिए कौन सा है। तो इसमें है ऑप्शन नंबर ए, कौन है? अरस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जीव विज्ञान के जनक कौन है? तो जीव विज्ञान के जनक कौन है? इसमें है ऑप्शन नंबर सी, कौन है? अरस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वनस्पति शास्त्र का जनक कौन है? तो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आप ऑप्शन देखिए कौन सा है। तो इसमें है ऑप्शन नंबर ए, थियोफ्रैक्टस। कौन है? थियोफ्रैक्टस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चिकित्सा शास्त्र का जनक कौन है? जो चिकित्सा शास्त्र का जनक है वो कौन है? इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आप इसमें देख के बताइए कौन सा है। तो इसमें है हिप्पोक्रेटस। कौन सा है? हिप्पोक्रेटस। कौन सा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा में हुई? तो बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा में हुई? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप ऑप्शन देखिए उसमें। तो इसमें ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, किसमें हुई? ग्रीक में। किसमें हुई? ग्रीक में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिस्टोरिया प्लांटरम पुस्तक के लेखक कौन है? तो कौन है इस पुस्तक के लेखक? इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आप ऑप्शन देख के बताइए। तो इसमें है ऑप्शन नंबर बी, थियोफ्रैक्टस। कौन है? थियोफ्रैक्टस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिस्टोरिया अनिमालिम पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, देखिए कौन सा है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए, अरस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी शपथ दिलाई जाती है? जो चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थी होते हैं उन्हें किसकी शपथ दिलाई जाती है? उन्हें दिलाई जाती है हिप्पोक्रेटस की। किसकी? हिप्पोक्रेटस की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह विज्ञान जिसका संबंध जीवधारियों से होता है। तो वह कौन सा विज्ञान होता है जिसका संबंध जीवधारियों से होता है? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें है ऑप्शन नंबर डी, जीव विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप ऑप्शन नंबर देखिए, ऑप्शन देखिए कौन सा है। तो इसमें है ऑप्शन नंबर ए, सेलों का, सेवाल का। किसका? सेवाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है?
जो पर्यावरण का अध्ययन किया जाता है वो जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। तो इसमें ऑप्शन नंबर है सी, परिस्थितिकी। परिस्थितिकी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फूलों के विज्ञान को क्या कहते हैं? जो फूलों का विज्ञान होता है उसे क्या कहते हैं? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। तो इसमें ऑप्शन है बी, फ्लोरिकल्चर। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? तो डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। इसमें ऑप्शन नंबर सी, झाड़ियों के अध्ययन में, झाड़ियों के अध्ययन से संबंध है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पुष्पों का अध्ययन कहलाता है, जो पुष्पों का अध्ययन है वो क्या कहलाता है? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। तो इसमें है ऑप्शन नंबर ए, एंथ्रोलॉजी। एंथ्रोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जीवाश्म वनस्पति विज्ञान में अध्ययन होता है, तो इसमें किसका अध्ययन होता है? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। तो इसमें अध्ययन होता है जीवाश्मों का। किसका? जीवाश्म का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वनस्पति से संबंधित विज्ञान की शाखा को कहते हैं। जो वनस्पति से संबंधित होती है विज्ञान की शाखा, उसे क्या कहते हैं? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। तो इसमें है ऑप्शन नंबर डी, हॉर्टिकल्चर। कौन सा? हॉर्टिकल्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जीवों एवं वातावरण के अंतर अभिक्रिया से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा है, तो वह कौन सी शाखा है? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। तो इसमें है ऑप्शन नंबर बी, परिस्थितिकी। परिस्थितिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें स्वेलो का अध्ययन किया जाता है, तो किसमें किया जाता है इसका अध्ययन? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। तो इसमें है फाइकोलॉजी। ऑप्शन नंबर सी, फाइकोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेप्रमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो किसमें अध्ययन किया जाता है? किसका अध्ययन किया जाता है इसमें? तो इसमें 4 ऑप्शन दिए गए, आप ऑप्शन देखिए। तो इसमें है ऑप्शन नंबर ए, बीज का। किसका? बीज का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एंगस्ट्रोलॉजी में अध्ययन है, तो एंगस्ट्रोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। तो इसमें ऑप्शन है सी, घासों का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पीडोलॉजी का अध्ययन किया जाता है, तो पीडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इसमें अध्ययन किया जाता है ऑप्शन नंबर बी, भूमि का। किसका? भूमि का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पौधों को नाम देने वाला विज्ञान कहलाता है, जो पौधों को नाम देता है उस विज्ञान को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं वर्गिक। ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फलों का अध्ययन कहलाता है, तो फलों का अध्ययन कहलाता है, इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। 4 ऑप्शनों में तो इसमें है ऑप्शन नंबर डी, पोमोलॉजी। ऑप्शन नंबर डी, पोमोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रांगणों का अध्ययन कहलाता है, तो प्रांगणों का अध्ययन कहलाता है, इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। तो इसमें है ऑप्शन नंबर बी, पैलिनोलॉजी। पैलिनोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संसार में पौधों के वितरण का अध्ययन कहलाता है, जो संसार में पौधे के वितरण का अध्ययन कहलाता है उसे क्या कहते हैं हम? फाइटोजियोग्राफी। ऑप्शन नंबर ए, फाइटोजियोग्राफी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, साग सब्जी उत्पन्न करने वाले पौधों का अध्ययन कहलाता है,
क्या कहलाता है? साग सब्जी उत्पन्न करने वाले पौधों का अध्ययन क्या कहलाता है? इसमें भी ऑप्शन नंबर ए अलेरी कल्चर, ऑप्शन नंबर ए अलेरी कल्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वार्षिक वेलों का अध्ययन कहलाता है। तो वार्षिक वेलों का अध्ययन क्या कहलाता है? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं आपके। तो इसमें है ऑप्शन नंबर बी डेंड्रोक्रोनोलॉजी, डेंड्रोक्रोनोलॉजी। ये डे नहीं होगा, ये डे होगा, डे कर लेना आप, डेंड्रोक्रोनोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सजावटी पौधों तथा संवर्धन से संबंधित अध्ययन कहलाता है। तो क्या कहलाता है इसका? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप वो ऑप्शन देख के बताइए कौन सा ऑप्शन है इसके अंदर। तो इसमें है ऑप्शन नंबर बी आर्बोरिकल्चर, ऑप्शन नंबर बी आर्बोरिकल्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन कहलाता है। जो पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन कहलाता है उसे क्या कहते हैं? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना ऑप्शन देखिए। तो इसमें है शारीरिक, ऑप्शन नंबर सी शारीरिक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पादप विज्ञान की शाखा कवक शास्त्र में किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसमें किसका अध्ययन किया जाता है? इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं आपका। तो इसमें आप बताइए। तो इसमें है ऑप्शन नंबर ए फफूंद, ऑप्शन नंबर ए फफूंद। तो ये थे आज के बायोलॉजी से रिलेटेड जो क्वेश्चन थे। मैंने 20 से 30 क्वेश्चन लिए हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बार बार आपसे एग्ज़ाम में पूछे जा रहे हैं यही क्वेश्चन। चाहे मैंने अभी देखा था पिछले क्वेश्चनों का एनालिसिस किया तो उसमें आपको बायोलॉजी से यही क्वेश्चन रिपीट हो रहे थे, शिफ्ट में, हर शिफ्ट में रिपीट हो रहे थे इनसे क्वेश्चन। तो मैंने वही क्वेश्चन लिए हैं आपके लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप इस वीडियो की PDF चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से जाकर इस वीडियो की PDF ले सकते हैं। ठीक है, तो धन्यवाद। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।